ଯେଉଁ କଥାକୁ ନେଇକି ଅନେକ ଦିନ ଧରି ଉଭୟ ଶାସକ ଦଳ ଗଣମାଧ୍ୟମ ବିରୋଧୀ ଦଳ ସମସ୍ତଙ୍କ ମୁହଁରେ ମଧ୍ୟ ଚର୍ଚ୍ଚା ଯେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ଯିଏ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ସେକ୍ରେଟାରୀ କାର୍ତ୍ତିକ ପାଣ୍ଡିଆନ୍ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ହେଲିକପ୍ଟର ଗସ୍ତ କରୁଛନ୍ତି ତୁମ୍ବି ତୋଫାନ କରି ସବୁ ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀ ସବୁ ଜିଲ୍ଲା, ଏ କଥା ସମସ୍ତଙ୍କ ମନରେ ଗୋଟେ ବଡ଼ ସନ୍ଦେହ ତିଆରି କରିଛି। ଆମେ ଏ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ କିଛି ଏଭଳି କଥା ରଖିବୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଯାହା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭାବିବା ପାଇଁ ବାଧ୍ୟ କରିବ ଯେ କିଭଳି ଭାବରେ ସରକାରୀ ଅର୍ଥକୁ ଓଡ଼ିଶାରେ ଯାଛା ତା ମନ ଇଚ୍ଛା ଅସାମ୍ବିଧାନିକ ଏବଂ ଅନୈତିକ ଭାବରେ ଖର୍ଚ୍ଚ କରାଯାଉଛି। ତାର ପ୍ରମାଣ ହେଉଛି ଆଜି ଏୟାରପୋର୍ଟ ଅଥରିଟି ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ଯେଉଁ ତଥ୍ୟ ଆଜି ସେମାନେ ଆମକୁ ଦେଇଛନ୍ତି। କୁହାଯାଉଛି ଯେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ 5G ସେକ୍ରେଟାରୀ ଯେଉଁ ହେଲିକପ୍ଟର ଯାଉଛନ୍ତି ସରକାରୀ ଗସ୍ତ, ଏ ଅନେକ କିଛି କଥା ଅଛି, ମୁଁ ଖାଲି ଚୁମ୍ବକରେ କିଛି କଥା ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବି। ଦୁଇଟା ଡେଟ୍ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି, ଗୋଟିଏ ହେଲା 14 ମେ 2023, ଯାହା ଏୟାରପୋର୍ଟ ଅଥରିଟି ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆମକୁ କହି ଡାଟା ଦେଇଛନ୍ତି। ସେଦିନ ଭିକେ ପାଣ୍ଡିଆନ୍ ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ ଯାଇଛନ୍ତି ଜିନ୍ଦଲ ଏୟାରପୋର୍ଟ ଅନୁଗୁଳ। ଆପଣମାନେ ମଧ୍ୟ ଦେଖିବେ 14 ମେରେ କୌଣସି ସରକାରୀ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ନଥିଲା, ତାହେଲେ 14 ମେରେ କାହିଁକି ସରକାରୀ ଅର୍ଥର ସରକାରୀ ଖର୍ଚ୍ଚରେ ହେଉଥିବା ହେଲିକପ୍ଟରକୁ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇକରି ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ଯେଉଁ ସଚିବ କାର୍ତ୍ତିକ ପାଣ୍ଡିଆନ୍ ଅନୁଗୁଳ ଯାଇଥିଲେ? ଏବଂ ଆପଣମାନଙ୍କ ଗଣମାଧ୍ୟମରେ ଯେଉଁ ଖବର ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି, ସେଦିନ ପାଲହଡ଼ାର ବିଧାୟକ ମୁକେଶ ପାଲଙ୍କ ବାହାଘର ଥିଲା, ବାହାଘର ଭୋଜି ଖାଇବା ପାଇଁ 5G ସେକ୍ରେଟାରୀ ଯାଇଥିଲେ। ଏଠି ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁଛି, ସରକାରୀ ହେଲିକପ୍ଟରରେ ଜଣେ ସଚିବ ବାହାଘର ଭୋଜି ଖାଇବାକୁ ଯିବା ପାଇଁ ସରକାରୀ ହେଲିକପ୍ଟର ଦରକାର ପଡ଼ୁଛି? କେବଳ ସେ ଗୋଟିଏ ତାରିଖ ନୁହେଁ, 28 ଜୁନରେ ଯାଇଛନ୍ତି ତାଲଚେର, ସେଦିନ ମଧ୍ୟ 28 ଜୁନରେ ମଧ୍ୟ ତାଲଚେରରେ କୌଣସି ସରକାରୀ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ନଥିଲା। ମୁଁ ଆଉ ଥରେ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ କହୁଛି, ସେଦିନ ତାଲଚେରର ଯିଏ ଏମଏଲଏ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଏକ ପାରିବାରିକ ଉତ୍ସବ ଥିଲା, ତାକୁ ପାରିବାରିକ ଉତ୍ସବରେ ଯୋଗ ଦେବା ପାଇଁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ଯିଏ ସଚିବ ଅଛନ୍ତି କାର୍ତ୍ତିକ ବାବୁ, ସେ ଯାଇଥିଲେ। ତ ଏଠି ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁଛି, ସରକାରୀ ହେଲିକପ୍ଟରକୁ ନିଜ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଆମୋଦ ପ୍ରମୋଦ, କା ଘରକୁ ବୁଲିଯିବା, ବାହାଘର ଭୋଜି ଖାଇବା, ଏଥିରେ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇପାରିବ କି? ଆପଣମାନେ ତ ଦେଖୁଥିବେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ସରକାରୀ ହେଲିକପ୍ଟରକୁ 5 କିଲୋମିଟର ଯିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି, ତାକୁ ତ କୁହାଯାଉଥିଲା ସରକାରୀ ଅର୍ଥ, ସରକାରୀ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ। କିନ୍ତୁ ଏ ଯେଉଁ 2 ତାରିଖର କଥା ଆମେ କହୁଛୁ, ଏ ତ କୌଣସି ସରକାରୀ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ନୁହେଁ, ଏ ତ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ। ତାହେଲେ ଓଡ଼ିଶାରେ ବାହାଘର ଭୋଜି କହିବା ପାଇଁ ସଚିବମାନଙ୍କର ହେଲିକପ୍ଟର ଯିବା ଲିଗାଲାଇଜ୍ କି? ଏକଥା ଆମେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଠାରୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛୁ। ଏବଂ ଏ ପୁରା କଥାରେ ଯେ କଷ୍ଟୋଡିଆନ୍ ଅଛନ୍ତି ରାଜ୍ୟର ମୁଖ୍ୟ ଶାସନ ସଚିବ, ତାଙ୍କଠୁ ମଧ୍ୟ ଏକଥା ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛୁ, ଯାହାଙ୍କ ପାଖରେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ଚିଠି ପଡ଼ିଛି, ତାକୁ ଚାପି ଦେଇକି ରଖିଛନ୍ତି। ଏବଂ ଏ ଯେଉଁ ପୁରା ଇଏ ହେଉଛି ମିସ୍ ୟୁଟିଲାଇଜେସନ୍ ଅଫ୍ ଦି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ରିସୋର୍ସେସ୍, ସରକାରୀ ଅର୍ଥର ଅପବ୍ୟବହାର, ସେଥିପାଇଁ ରାଜ୍ୟର ଯିଏ ଆକାଉଣ୍ଟାଣ୍ଟ ଜେନେରାଲ ଅଛନ୍ତି, ଓଡ଼ିଶାରେ ଯିଏ ଲୋକାୟୁକ୍ତ ଅଛନ୍ତି, ଏମାନେ କୌଣସି ରାଜନୈତିକ ଚାପର ବଶବର୍ତ୍ତୀ ନୁହନ୍ତି, ଏମାନେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର, ଏମାନଙ୍କର ସାମ୍ବିଧାନିକ କ୍ଷମତା ଅଛି। ଆମେ ମଧ୍ୟ ସେହି 2 ସଂସ୍ଥା, ଆକାଉଣ୍ଟାଣ୍ଟ ଜେନେରାଲ ହୁଅନ୍ତୁ ଆଉ ଲୋକାୟୁକ୍ତ ହୁଅନ୍ତୁ, ଆପଣମାନଙ୍କ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ ଅପେକ୍ଷା ରଖିଛୁ ଯେ ସେମାନେ ଏଇ ଯେଉଁ 2 ତାରିଖର କଥା ଆମେ ରଖୁଛୁ, ଯେ ଯେଉଁ 2 ଦିନରେ ସରକାରୀ ବିନା ସରକାରୀ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସରକାରୀ ହେଲିକପ୍ଟରକୁ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଛି, ତା ଉପରେ ସେମାନେ କ'ଣ ପଦକ୍ଷେପ ନେଉଛନ୍ତି ଆମେ ଅପେକ୍ଷା କରିଛୁ। ଏବଂ ଏ ପୁରା ଘଟଣାରେ ଅନେକ ତୁମ୍ବି ତୋଫାନ ହେଲାଣି, ଶାସକ ଦଳର ବିଧାୟକମାନେ ମଧ୍ୟ ଆର୍ଟିକିଲ ଲେଖିଲେଣି। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଏ କଥାର ରାଜନୈତିକ ଦିଗଟିକୁ ନେଇଯିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି। ଏ ତ ଗଲା ଆଇନଗତ ଦିଗ, ଯେ ପବ୍ଲିକ ସର୍ଭିସ ଆକ୍ଟରକୁ ପୁରା ଭାଓଲେସନ୍ ହେଉଛି ଏବଂ ସରକାରୀ ଅର୍ଥର ପୁରା ଅପବ୍ୟବହାର ହେଉଛି, କେବଳ ସେତିକି ନୁହେଁ ଅନୈତିକ କାମ ମଧ୍ୟ ହେଉଛି। ଏବଂ ଏ କଥାର କୌଣସି, ଯଦି ଆକୁ ଜଣେ ସଚିବ ଯିଏ ସମ୍ବିଧାନ ଆଗରେ ଶପଥ ନେଇଛନ୍ତି ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ସେବା କରିବୁ, ସେ ତ ସବୁ ପ୍ରକାର ନୀତି ନିୟମକୁ ଜଳାଞ୍ଜଳି ଦେଉଛନ୍ତି। 13 ସେପ୍ଟେମ୍ବର 2019 ଯେତେବେଳେ ନିର୍ବାଚନ 2019 ନିର୍ବାଚନ ସରିଲା, ନୂତନ ଭାବରେ ନିର୍ବାଚିତ ହୋଇଥିବା ବିଧାୟକମାନଙ୍କର ଗୋଟେ ଓରିଏଣ୍ଟେସନ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ହୋଇଥିଲା ରାଜ୍ୟ ସଚିବାଳୟରେ, ଲୋକସଭା ଭବନରେ। ସେତେବେଳେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ 3ଟା କଥା କହିଥିଲେ, ଗଣତନ୍ତ୍ରରେ ଗ୍ରହଣ ନ ଲାଗୁ, ସରଳ ହୁଅ, ବିଧାୟକମାନଙ୍କୁ କହିଥିଲେ, ସଚିବ ସେକ୍ରେଟାରୀମାନଙ୍କୁ କହିଥିଲେ, ପୁରା ସରକାରୀ ସିଷ୍ଟମକୁ କହିଥିଲେ ସରଳ ହୁଅ, ଆଉ ନିର୍ବାଚିତ ଜନପ୍ରତିନିଧିମାନେ ଲୋକଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଯୋଡ଼ିବ।
आज 19-23 तीनटा कथार को गोटे कथा है बरम सबु कथार उल्टा है। मुख्यमंत्री निजे ओडिशार गणतंत्र ग्रहण लगेदे निजे आउ कई दायी नुह सी एकम्र लोक दायी निर्वाचित लोक प्रतिनिधि मैंने लोकों सागे जोड़ी होगा कथा ताकू से मुख्यमंत्री ही बाधा दे कह ना ना तुम सब टेन्ट हाउस संभाल खावा पीवा बुझ मु जे सचिव को रखी सी ही सब बुझे सी लोकों सागे जोड़ी हे तुम किसी काम ना तुम्हें एक जीव कह व्रतघर आटेड कर बागर भोजी खाव से तुम कम ताम तुम ना कौन सी समीक्षा कले ना एवं सरल हुह आज जो 5 सेक्रेटरी दुई दुईटा थर व्यक्तिगत काम सरकारी हेलिकप्टर व्यवहार करा कौन से मुख्यमंत्री को जो कही सरल हुह तार एटा उदाहरण कि यहाँ आम आज मुख्यमंत्री ठीक स्पष्टीकरण चाहूँ एवं केवल से नुह जदि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया डाटा आप देखिए जनवरी 1 रु पाखापाखि जून मिड वीक जाए जून अधा जाए राज्य सरकार 75 थर हेलिकप्टर उड़ी माने सरकारी अर्थ में हेलिकप्टर चार्टर्ड फ्लाइट से माने डैटसन रो जो फाल्कन भलिया बिजनेस एयरक्राफ्ट अच्छी से B-200 भली लग्जरियस एयरक्राफ्ट अच्छी आ हेलिकप्टर अच्छी आमर प्रश्न हूँ ये जो 75 थर उड़ी ये किए किए उड़ी आज ओडिशार गोटे बड़ प्रमुख गणमाध्यम फ्रंट पेज्र खबर जे 6 कुआडे गला से आम पढ़ु खबर में जड़े मंत्री कहते आमको हेलिकप्टर मिलूना जब मुख्यमंत्री 6 कथा कहले टूर कथा कहले लोक जाओ से सचिव मैंने गले आम जापरू कथा हूँ जो 75 थर हेलिकप्टर 6 उड़ी खाली हेलिकप्टर नुह चार्टर्ड फ्लाइट अच्छी लग्जरियस बिजनेस जेट अच्छी किए व्यवहार कर सरकारी अर्थ में कौ अधिकारी कौ बिजनेस क्लास कौ कौ मैने हेलिकप्टर को व्यवहार कर यार मध्य खुलासा हवा दरकार पूरा घटना हूँ जे ये कार्तिक पांड्यान जो हेलिकप्टर व्यवहार कर हेलिकप्टर कहीं दरकार पड़ू आप देख लु बलांगीर गोटे ब्लक रु आ गोटे ब्लक 5 किलोमीटर मात्र से भी हेलिकप्टर व्यवहार है ढेंकानाल सामान कथा घटला ब्रह्मपुर में सामान कथा घटला जो 5 किलोमीटर जन साइकिल बाइक रे जावाक तो 5 मिनिट समय लगुनी से भी हेलिकप्टर व्यवहार है कहीं आर एकम्र कारण देखा जाटा जे जो राज्य सरकार गुइंदा विभाग रिपोर्ट दे 5 सेक्रेटरी आ सरकार को जे जन आक्रोश एत अच्छी मुख्यमंत्री विरोध में सिस्टम विरोध में सचिव विरोध में ये रास्तार गले जापारे ना लोक प्रतिवाद करेंगे जवाक देवे ना से हेलिकप्टर एकम्र विकल्प साजिश जार उदाहरण सबू सभार आपण देखु कौ सभार बिना प्रतिवाद सभा हो जेकोसी जगार सभा हो साधारण लोक मैंने प्रश्न करे किए आम तो भोट दे नु मुख्यमंत्री को से प्रश्न करे गले बड़ विचित्र स्थित ओडिशा शासन व्यवस्था चली जो सभा को आस आगु विजु जनता दल लोक मैंने आस देखु कलेज पा अणा जाए लोक मैंने आसवाप विरोध कर 5 सेक्रेटरी जो मैंने पॉलिटिकल लोक अच्छे से विरोध कर प्रश्न करोटे प्रायोजित भाव में चली एवं जो कथा विभिन्न सभार आम देखु मुख्यमंत्री 5 सेक्रेटरी जीए प्रश्न करुच्चे भुवनेश्वर सांसद माननीय अपराजिता षडंगी हूँ गोपालपुर विजु जनता दल विधायक हूँ एम समस्त को हिंसा करागला आम विरुद्ध प्रायोजित आक्रमण करागला जाजपुर सभार मुहरे कपड़ा बांधि 5 गंजी पिंधि असामाजिक युवक मैंने अराजकता कले ये जो तीनोटी घटनार उदाहरण आम दौ भुवनेश्वर गोपालपुर आ जाजपुर ए तीनोटी घटना मुख्यमंत्री का दृष्टिगोचर हो ना ना जो मुख्यमंत्री कहते जे संविधान रे अहिंसा लेखा से संविधान रो अहिंसा रे जहार लेखापी इच्छा था ये तीनोटी घटन से कौन कार्यानुष्ठान ने तार स्पष्टीकरण राज्य सरकार देवा दरकार मूल में पूरा प्रकट में जो खर्च हो गोटे प्रसंग है तो सरकारी हेलिकप्टर को बाहागर भोजी खर्च हो तो अत्यंत भाव में घृणीत एवं बेआईन और दुर्नीति एवं ता छड़ा जो सरकारी कार्यक्रम बाहाना नहीं तार जो खर्च हो खर्च जो स्टेट एक्सचेकर जाऊँगी खर्च हो खर्चर परिमाण के गोटे गोटे जिले में पाखापाखि 15-20 कोटी टकर खर्च होकलन हो गोटे गोटे जिले 3-4 सभा हो
सभा को लोक आसुचार हाईफाइ टेन्ट लगुच हेलिकप्टर आलोवांस ए सब प्रकार हिसाब कले पाखापाखि 15-20 कोटी टाँग गोटे गोटे जिले खर्च होता विजु जनता जन विधायक आर्टिकल लिखी थे आपण मैंने समस्ते पढ़ी ये पूरा खर्च मिसाई दे आम पाखे जहाँ आकलन होखापाखि बोध हुए 500 कोटी टंका हम एवं पूरा मात्र 3-4 मास भितर एवं निर्वाचन आउ अछि ये पूरा जदि निर्वाचन जाए प्रकार ड्रामा चले ए प्रहसन चले ताले 1000 कोटी टंकार खर्च राज्य सरकार बजेट रे राज्य सरकार एक्सचेकर पड़ो ए पैसा कहार ए पैसा आपण मानकर मोर एवं ओडिशार साधारण लोक पैसा एक तो सरकारी पैसा रे माने बाहर भोजी जिबे सरकारी पैसा रे परिवार अटेंड करिवे हेलिकॉप्टर जाइकरी ता बाद मते सरकारी खर्च ना रे 1000 कोटी टंकार एक्सचेकर देबे जदि अभियोग आदाय करने 1000 कोटी टंका राज्य बजेट रु खर्च हुए जो अभियोग आसी तार समाधान रे केते टंका खर्च हबो ए प्रश्नर उत्तर सरकार को देवाक पड़िबो एवं आम जो ए कथा उठाऊ विजु जनता दल प्रवक्ता माने आमको बुझौछन्ति नीति नैतिकता पठौछन्ति सेवा करछन्ति कुआडे सेमाने एबे कुहंतु जे 14 मे आ 28 जून रे की सेवा करबा पई राज्य सरकार को हेलिकॉप्टर को बीके पांड्यान यूज कले आज्ञा आमे होचु इंद्रदुर्म माटर लोक जी कहले जे मो बं सबुड़ श्रेय न नवा कि न रुंतु ना ये तो मुख्यमंत्री हूँ तो सचिव हूँ मुदेली श्रेय दरकार एम को बुझे सेवा आम हूँ धर्मपद माटर लोक जी कहला मो जीवन कि 1200 बढ़ईर क्रेडिट जवा दरकार 1200 बढ़ई ही श्रेय ने आम हूँ गोपबंधु माटर लोक जी निज पुओ को रोग शज्जार छाड़ी सेवा कम करते ये विजु जनता दल प्रवक्ता मैंने सचिव चाटुकारी करुवा नेता मैंने आमको बुझे सेवा कौन ये अणओिया अफिसर प्राइवेट हेलिकॉप्टर सरकारी हेलिकॉप्टर जी प्राइवेट फंक्शन अटेंड करने आमको बुझे सेवा कौन विजु जनता दल एवं गोटे इवेंट मैनेजमेंट कंपनी हो जाए विधायक मैंने टेन्ट हाउस सुपरभाइजर सांसद जिला सभापति होती कैटरिंग मैनेजर सिक्यूरीटी इनचार्ज यही आड़ा कौन पॉलिसी डिसीजन ना आज जदि आपार संवाद खबर कागज देखिए जड़े मंत्री कहते आम केवल जाऊ सचिवालय दस्खत करुचु आ कि आम पार्टिसिपेशन ना विजु जनता दल गोटे इवेंट मैनेजमेंट कंपनी होती विधायक होती टेन्ट हाउस सुपरभाइजर जिला सभापति कैटरिंग मैनेजर सिक्यूरीटी इनचार्ज फुड सप्लाई ये सब कम बुझुच्चा अधिका कम कि सुजोग ना किसी दिन तले केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान मत एक उठे जे ईस्ट इंडिया कंपनी जमी भारत को लुट करुला ओडिशार सेमती से ही समांतराल व्यवस्था चली साउथ इंडियन कंपनी रो गोटे लुटपाट चली देखु ओडिशार खणी ओडिशार शिल्प जिते सरकारी काम हो तार ठिकादारी जमी दुर्नीति ओडिशार आज एपे गोटे नुआ स्कैम चली माइक्रो फाइनेंस ये पांचटी जाक जो कथा कहली पांच प्रकार लुट नेचुरल रिसोर्सेस लुट करदे ठिकादारी माध्यम रे सरकारी अर्थ को लुट करदे लोकंर सेविंग को माइक्रो फाइनेंस माध्यम रे लुट करदे आउ जो आसेट अच्छी राज्यर जो आसेट अच्छी जमी ताकू लुट करदे ये पांच प्रकार लुट रे साउथ इंडियन कंपनी साउथ इंडियन बिजनेसमैन साउथ इंडियन ब्यूरोक्रेट मैंने ही चलते हैं आपण मैंने ग्राउंड को जातु सत कौन ना मिछ कौन आपण परखंतु जितेबाद इकोनोमिक कंट्रोल होगा से आसे पॉलिटिकल कंट्रोल करने पॉलिटिकल कंट्रोल 6 मास भर आम देखु पूरा शासक दल हजिगले पूरा शासन व्यवस्था को साउथ इंडियन पॉलिटिशियन मैंने साउथ इंडियन ब्यूरोक्रेट मैंने कंट्रोल कले तेणु ये सब कथा कहार उद्देश्य होशार जहाँ चली साधारण लोक मैंने बुझीगले गणमाध्यम बुझला विरोधी दल कही कही बारंबार एक कथा उठे सारा एबे आमे आशा रखिछु एबे आमे मध्य मुख्यमंत्री ठारु स्पष्टीकरण चाहन्छु एवं ओडिशार जे लोकायुक्त अछन्ति जे अकाउंटेंट जनरल अछन्ति आमे जो दुईटी डेट रो कथा कहिलु जे दुईटी डेट रे सरकारी अर्थ रे मुख्यमंत्री नो सचिव बाहागर भोजी खाइछन्ति प्राइवेट फंक्शन अटेंड करछन्ति आपर कोन कार्य अनुष्ठान निया होछि आमे ता अपेक्षा करिछु।